أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اسی اللہ تعالی وجل کے لائق زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بے شبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم برادران اسلام نوجوان دوستوں بزرگوں اور بھائیوں آج بتاریخ 7 جمادی الآخر 1439 ہجری مطابق 23 فروری سن 2018 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں کچھ گزارشات لے کر قرآن و سنت کی روشنی میں حاضر ہوا ہوں وہ موضوع بڑا حساس اور بڑا ہی وقت کا اس وقت کا سلگتا ہوا موضوع جس کی طرف نشاندہی کرنا اور جس کی طرف آپ لوگوں کی توجہ مبذول کروانا امت مسلمہ کی توجہ مبذول کروانا مردوں عورتوں بچوں بوڑھوں جوانوں امیروں غریبوں فقیروں بادشاہوں حکمران سب بہرحال عقل مند جو عقل مند ہیں ان کے لیے تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنی ضرورت نہیں ہے لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو عقل مند ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اس میدان میں وہ بے بس اور بے عقلی کا ثبوت دیتے ہیں یہ موضوع غرض کی سب کے لیے مزدور ہو بڑا ہو امیر ہو غریب ہو سب کے لیے طالب علم ہو اسٹوڈنٹ ہو لڑکا ہو لڑکی ہو شادی شدہ ہو غیر شادی شدہ ہو بچے ہوں جوان ہوں بوڑھے ہوں سب کے لیے محل میں رہنے والے ہوں روڈوں پہ چلنے والے ہوں ڈرائیور ہوں جھاڑو مارنے والوں ہوں کوئی نہیں یہ نہایت ہی اہم اور سلگتا ہوا موضوع ہے اور وہ ہے آپ کو معلوم ہونا چاہیے موبائلز اور اسی طرح سے یہ جو
वसाइल इत्तेसालात हैं, ज़राए गाह हैं, जिसके अंदर इस वक्त मोबाइल, जिसको हम जव्वाल अरबी में कहते हैं, जो एक जंजाल है। इस जंजाल ने हमें किस तरह से मुसीबत में फंसाया हुआ है और इसके कितने नुकसानात हैं और इसका हमला कितना शदीद है और किस कदर है, मैं आज इसी मौजू पर आप हजरात की खिदमत में अल्लाह के रसूल की फरमुदाद की रोशनी में कुछ तंबीहात, ज़रूरी बातें, कुछ तौजीहात, कुछ इरशादात, कुछ नसीहतें, इससे बचने के कुछ तरीक़े और इससे बचना कितना ज़रूरी है, ये तमाम सब चीज़ें मैं आप हजरात की खिदमत में रखूँगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस जंजाल, इस जव्वाल से बचने की तौफीक अता करे, हमारी आल औलाद की हिफाजत फरमाए, माँ बहन बेटियों की हिफाजत फरमाए, हमारी सोशल लाइफ, समाज, माशरे, मुल्क और वतन, गरज की हर चीज़ की, इससे सबसे बड़ी चीज़ हमारे ईमान की, हमारे ईमान की अल्लाह हिफाजत फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। जो कुछ मुशाहदात हैं और मैं देखूँ उन मुशाहदात की रोशनी में, उन मामूलात की रोशनी में जो रोज़मर्रा हम देखते हैं, मैं जो कुछ बयान करूंगा मुमकिन है कि उसमें से कुछ बातें आपके लिए नई हों या कुछ बातें ऐसी हों कि यकसा ना हों, लेकिन सोशल मीडिया पर मौजूद अफराद को इन उमूर से बेशतर पाला पड़ता है जो बातें मैं बयान करने जा रहा हूं, इसलिए मेरी बातों को नहायत ही ध्यान से, गौर से समाप्त होगा। हालात हाजरा, जिन हालात से हम दो चार हो रहे हैं और हैं, इस ताल्लुक से एक ऑपरेशन है, एक नसीहती इलाज है, दवा है, जो मैं आप हजरात की खिदमत में लेकर हाजिर हूं। अल्लाह ताला हम सब की इस्लाह फरमाए और हम सबको इस जंजाल से बचने की तौफीक अता फरमाए। इसमें कोई शक नहीं कि मोबाइल बड़ी तेजी के साथ हमारे माशरे में नहायत ही तेजी के साथ आया है और नहायत ही तेजी के साथ इसे आम कबूलियत हासिल हुई है। शुरू शुरू में ये बहुत ही महंगा था और लोगों ने, बड़े लोगों के हाथों में ये जीनत बना हुआ था, लेकिन बाद में दुनिया ने देखा इसकी मकबूलियत का आलम देखा और परेशानी देखी तो पता चला कि फिर अब हर एक के हाथ में, बल्कि एक हाथ में पहले एक भी नहीं हुआ करता था, आज उनके हाथों में दो दो तीन तीन मोबाइल्स हैं जो एक ही शख्स इस्तेमाल करता है, दो दो तीन तीन चार चार मोबाइल्स इस्तेमाल करता है, जहां एक भी नसीब नहीं था, इसी कसरत का आलम है। अवामी राबते का एक बहुत ही बेहतरीन जरिया है जिस पर हर शख्स को अपनी राय के इजहार करने का मुकम्मल हक रहता है और उसके ऊपर आजादी भी हासिल है। इसमें कोई शक नहीं कि कहने की आजादी आपको है, लेकिन उसके बाद क्या होगा, आपके उस कहने पर क्या नतीजा आएगा, उसकी आजादी आपको नहीं है। क्या होगा वो आपको फिर बाद में झेलना पड़ता है, या बच गए तो ठीक है। गुज़श्ता चंद सालों में इसकी मकबूलियत में, उसके रुझान में बेहद इजाफा हुआ है, करोड़ों करोड़ लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं पूरी दुनिया में, और इसके आने के साथ ही हमारे समाज के अंदर, हमारे माशरे के अंदर जो तब्दीलियां पैदा होंगी ये भी आप हजरात जान रहे हैं, देख रहे हैं। इन तब्दीलियों से भी हम गुजर रहे हैं, ये सबसे अहम बात है। इससे हमारी समाजी जिंदगी जो बनी या बिगड़ी, इस समाजी जिंदगी के समेत सेहत, इबादात, रोजमर्रा के मामूलात, नफ्सियात, तालीमात, तहजीब, तमद्दुन, कल्चर, सियासियात, इक्तसादियात, हर चीज के ऊपर इसका असर पड़ा। आइए इनका जायजा लेने की हम कोशिश करते हैं, जबकि इन सब तब्दीलियों से मुतालिक कोई ये सोचता होगा कि कुरान और सुन्नत में अल्लाह उसके रसूल के यहां इन सब उमूर के बारे में कोई रहनुमाई, कोई गाइडेंस मौजूद नहीं है, जबकि अल्लाह का ये फजल और उसका एहसान है कि कुरान के अंदर, नबी के फरमुदात के अंदर इन सब के बारे में
نهايه حسين او نهايه قيمتي او نهايه بهترين علاج اور معالجے بھی موجود ہیں، رہنمائیاں بھی موجود ہیں، نصیحتیں بھی موجود ہیں. افسوس کہ ہم ان نصیحتوں سے اور ان رہنمائیوں سے غافل. سب سے پہلے ایک انسان کا ایمان، ایمان باللہ، اللہ تبارک تعالیٰ کے اوپر جو ایمان رکھتا ہے، ایمان اسی کو کہتے ہیں جو کفر کے مقابلے میں جو چیز بولی جاتی ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ایمان. یہ ایمان ہر انسان کے لیے متاع زندگی ہے، بلکہ پوری پونجی ایمان ہے. جس طرح ایک مچھلی کی زندگی پانی ہے، ایسے ہی ایک مسلمان کی زندگی ایمان ہے. سوشل میڈیا کے بعد، اس کے آنے کے بعد، سوشل میڈیا کے سب سے زیادہ خطرات اگر واقع ہوئے ہیں تو وہ ہمارے ایمان اور عقیدے پر خطرات ہیں. اسے وہ خطرات لاحق ہوئے. برائیوں کی دستیابیاں انتہائی سہل اور انتہائی آسان ہو چکی ہے، لیکن ایمان انتہائی مشکل ہو چکا ہے. موبائل کے اوپر آپ کو ایمان کی چیزیں، عقیدہ صحیحہ کی چیزیں بہت کم نظر آئیں گی، لیکن اس کے بالمقابل برائیاں، اس کے بالمقابل بے ایمانیاں آپ کو کثرت کے ساتھ نظر آئیں گی. ہر طرف بے ایمانیوں کا رجحان ہے، ہر طرف بے ایمانیوں کی نشر و اشاعت ہے، ہر طرف بے ایمانیوں کا پھیلاؤ ہے، انتشار ہے موبائل کے اوپر. تو سب سے زیادہ متاثر اگر اس سے کوئی چیز ہوئی ہے تو ہمارا ایمان اس سے متاثر ہوا ہے، نمبر دو. دوسری چیز، ہمارے نگاہوں کا پانی، ہماری آنکھوں کا پانی مر گیا. بد نظری، بد نگاہی کے ہم شکار ہو گئے. سوشل میڈیا پر کچھ بھی خلط ملط ہمارے موبائلز کے اوپر چاہے نہ چاہے پھلانگتے ہوئے، اچھلتے ہوئے، کودتے ہوئے اچانک آ جاتے ہیں. نظر کی حفاظت بہت مشکل ہو چکی. آپ کتنی نظر کو بچائیں گے، کتنا بچائیں گے، کہیں نہ کہیں آپ کی نظر ایسے مناظر سے اور اس طرح کے حیا سوز اور دردناک اور اس طرح سے بے حیا اور بے غرض مناظر سے آپ کی آنکھیں ٹکرائیں گی کہ اللہ اکبر، اللہ اکبر. جبکہ یہ نظر، اس سے آغاز ہوتا ہے برائی کا. برائی کی ابتدا نگاہوں سے ہوتی ہے، نظروں سے ہوتی ہے، ابتدا یہی سے ہوتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نگاہوں کی حفاظت کے سلسلے میں جو تعلیمات دی ہیں، اللہ اکبر، اور قرآن میں عورتوں کے تعلق سے، مردوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنی نگاہیں اے مومنوں، قل للمومنین ان یغضوا ابصار، اپنے مومنوں، اے مومنوں سے کہہ دو کہ اپنی نگاہیں نیچی کر دیں. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث میں آتا ہے کہ غیر محرم کی طرف دیکھنا ایک شیطان کا ایک زہریلا تیر. غیر محرم جو عورتیں آپ کے لیے حرام، ان کی طرف دیکھنا یہ کیا ہے؟ ایک زہریلا تیر، ایک زہریلا تیر ہے شیطان کی طرف. اور یہ کہ آتا ہے کہ گویا اللہ جل وعلا فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اگر تم اپنی میرے خوف سے ان برائیوں کو دیکھنا ترک کر دو گے تو میں ایمان میں، تو میں اسے ایمان میں بدل دوں گا جس کی مٹھاس تم اپنے دلوں کے اندر محسوس کرو. جیسا کہ ابن کثیر نے اپنی تفسیر کے اندر اس حدیث کو ذکر کیا ہے. تو بد نظری کے شکار ہم چھو چکے. اسی طرح فحاشی کی طرف رغبت اور چاہت، فحش مادے، فحش چیزیں، بے حیا چیزیں، خطرناک چیزیں موبائل کے اوپر آ چکی ہیں. اور موبائل کے استعمال کے دوران غیر محسوس انداز میں ہم بلا سوچے سمجھے اس جانب چل پڑتے ہیں اور ہماری انگلیاں بڑی تیزی کے ساتھ ان انجانے راہوں پر، انجانے سڑکوں پر جا موبائل کے ذریعے چلتی رہتی ہیں، چل پڑتی ہیں جہاں ہمارے لیے خطرناک قسم کی بیماریاں یا خطرناکیاں موجود ہیں. اور جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ اگر آپ اپنی نگاہوں کی حفاظت کر لیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایسی مٹھاس میں تبدیل کر دے گا، ایسی ایمان کی ایسی حلاوتوں میں تبدیل کر دے گا جسے آپ محسوس کریں گے. فحش کی تعریف میں علامہ غالب اصفہانی کہتے ہیں کہ ہر بری شے کو، ہر بری شے جو بھی بری ہے اس کو فحش کہتے ہیں. اس کا تعلق انسان کے فعل سے ہو یا اس کے قول سے ہو، عمل سے ہو
या उसके करने से हो कहने से हो, बहरहाल वो बुरा है तो वो बुरा है, उसे फौज कहते हैं। इसी तरह इन मोबाइल्स के जरिए बेहयाइयों और फहाशियों को फरोग देना, इससे एक आदमी जो इसके अंदर बुराई डालता है, दूसरे लोग उसे दूसरों तक पहुंचाने और दूसरों तक फैलाने का जिम का सबब बनता है। असल बुराई डालने वाला जिस जो है वो तो मुजरिम है, उसमें हम भी मुजरिम हैं, वो भी मुजरिम है जो उस बुराई को आगे बढ़ाता है या उसको फैलाता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बेहया हो जाओ फफाल मशेत, तो जो दिल में आए करो। आदमी जब बेहया हो जाता है, बेआबरू हो जाता है, जब उसकी आंखों का पानी मर जाता है, तो वो कुछ भी करता फिरे उससे क्या फर्क पड़ता है। तो आज बेहयाई हमारे ऊपर मुसल्लत हो चुकी है, बेगैरती हमारे ऊपर मुसल्लत हो चुकी है। जी हाँ, इस तरह से हम इसके शिकार हो चुके हैं। इसी तरह इस मोबाइल इस जवाल के जरिए से हम देखते हैं कि फर्ज नमाजों में सुस्ती ही नहीं बल्कि फर्ज नमाजें तक छोड़ दी जाती हैं। आदमी इस कदर बिजी हो जाता है इसके अंदर कि अपने फराइज और वबा तक को भूल बैठता है। अजान होती है, इकामत होती है, बंदा मोबाइल के अंदर बैठा नमाज भी खड़ी हो जाती है, बंदा मोबाइल में बैठा खेलता रहता है लेकिन और उसे नहीं छोड़ता है। महज नमाज में नमाज ना पढ़ना तो एक बहुत बड़ा जुर्म है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि वो जानबूझ करके नमाज को छोड़ने वाला काफिर है, कुफ्र अख्तियार करता है। मियां ना पढ़ना तो बहुत बड़ा जुर्म है, इसका इस नमाज के अंदर सुस्ती करना भी एक बहुत बड़ा जुर्म है, कबीरा गुनाह है। सूरह माऊन के अंदर अल्लाह ताला फरमाया, अरायता अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون। वैल है उन नमाजियों के लिए, नमाज पढ़ते हैं लेकिन वैल है जहन्नम का वो सबसे निचला तबका है जिसके अंदर मुनाफिकीन रहेंगे, कुफार नहीं, मुनाफिकीन। इन المنافقين في الدرك الاسفل من النار, जहन्नम के सबसे निचले तबके में मुनाफिकीन रहेंगे, वहां वो सुस्ती करने वाला नमाज। वैल मुसल्लिन लजीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाजों में काहली करते हैं, सुस्ती करते हैं, पढ़ते पर वक्त पर नहीं पढ़ते, बेवक्त वक्त निकल जाता है लेकिन ये मोबाइल जान नहीं छोड़ते। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया कि कुछ लोगों को जहन्नम में डाला जाएगा, जब तो दारोगा जहन्नम पूछेगा, मा सलतकुम फी सकर, सकर में क्यों जा रहे हो, जहन्नम में क्यों जा रहे हो, नार में क्यों जा रहे हो, क्यों तुमको ढकेला जा रहा है। कालू लम नकुन मिनल मुसल्लीन, कहेंगे हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। अल्लाह, इसलिए इस मोबाइल की वजह से, जवाल की वजह से जो एक जंजाल है, हमने नमाजों के अंदर सुस्तियां की, काहलियां की, बल्कि बाज बदनसीब मुसलमान मर्द औरतें बच्चे जवान बूढ़े कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स टीचर्स मौलवी आलिम सब आज इस बुराई के अंदर मुलव्वस है। जनाब अली, नमाज तक छोड़ देते हैं, सुस्ती करना तो बड़ी दूर की बात है, नमाज पढ़ना तो सुस्ती नहीं पड़ती नफली। अब जब फर्ज नमाज का यह आलम है तो नफली नमाजों का, सुन्नतों का इसका क्या हश्र है, इसकी तो कोई अहमियत ही बाकी नहीं रही। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह, सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह, फट से जेब में हाथ, जेब में हाथ डाल के मोबाइल है, जेब में हाथ डाला मोबाइल रखना शुरू। नमाज के दौरान टी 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 आवाजें आने लगती हैं, आदमी की पूरी बाज लोग गाने भरे हुए रहते हैं, बात याद आई है कह दो, बाज लोग म्यूजिक और गाने पूरी मस्जिद के अंदर लोगों की नमाज की बर्बादी का सबब बनते हैं। कितना बड़ा गुनाह है, मैं कितना बड़ा गुनाह है, आप मस्जिद में आए तो कम से कम इतना तो याद हो कि आपके मोबाइल में गंदगी भरी हुई है और अभी कहीं किसी ने शैतान ने रिंग टोन बजाया, पूरी गंदगी पूरी नमाजियों की नमाजों को बर्बाद करने वाली, उसका गुनाह कहां है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम के जिन दो बेटों में लड़ाई हुई, लड़ाई क्या हुई थी, जिन दो बेटों में सदकात ज़कात की कबूलियत और अदम कबूलियत का इम्तिहान हुआ था, काबिल ने हाबील को कत्ल किया। काबिल ने जिसके नाम में बड़ा काफ है उसने, वही कातिल है, हाबील को कत्ल किया था अपने भाई को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इसकी वजह से कयामत तक दुनिया में जितने भी कत्ल होंगे
उसका एक हिस्सा काबिल के गर्दन के ऊपर जरूर जाएगा उसका। तो आप जो मोबाइलों के अंदर गलाजतें भरे हुए हैं, ये जो टोन और ये जो कुरान, ये जो क्या कहते हैं गाने बजाने म्यूजिक है, और बाज लोग कुरान भी भरे रहते हैं। हम ये नहीं कहते कुरान गलत है, लेकिन कुरान इसलिए नहीं नाजिल हुआ था कि आप उसको टोन बनाएं। अस्तग़फ़िरुल्लाह, इसमें भी कुरान की तौहीन, कुरान की इसमें तौहीन है। आप आम टेलीफोन जो है वो आप भरे बस, रिंग टोन जो टेलीफोन के होते, लेकिन उसके अंदर गाने बजाने न जाने क्या क्या खुराफात, नमाज के अंदर सब की नमाजें डिस्टर्ब होती। अल्लाह से डरो और बचने की कोशिश करो। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि ये मोबाइल, ये जनाब अली फराइज तो फराइज, नमाफिल और सुनन तक को खा के बैठ गए। आदमी फौरी तौर पर नमाज पढ़ता है, भागता है, जब जब जैसी नमाज हुआ इसे मोबाइल चेक करना शुरू कर देता है। न जाने कहां से इसको इतनी बला और इतनी मुसीबतें, और इस कदर इसका दिल मोबाइल से ताल्लुक जुड़ चुका है कि इसे अपने ईमान और अपने इबादत, और इबादत जो अहम है जो एक मोमिन के लिए, उसकी भी फिक्र न रही है। नमाज़ के अजर और सवाब के ऊपर अल्लाह अकबर, कितनी अहादीस मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी ने कल मुझे एक अहम बात, बड़ी अजीब बात बताई कि तज क्या है, वो अरबी में था, वो जुमला अरबी में था कि तजना रवाति बसनी तबनी बेत फिर दुनिया रवातिब असिनीन। रवातिब कहते हैं तनख्वाह को, है कि नहीं, सिनीन सालों को अरब में रहते हैं। वो कहता है सालों के रवातिब यानी तनख्वाहों को आप जमा करते हो ताकि दुनिया में एक घर बनाओ, दुनिया में एक घर बनाओ। वो अन्नल्लाह रवातिब असिनीन, सालों के तनख्वाहों को जमा करते हो ताकि दुनिया में एक घर बनाओ। और अल्लाह तबारक वताला अल्लाह तुम्हारे सुनने रवातिब को यानी उन सुन्नतों को जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर पढ़ा करते थे, फजर से पहले दो रकात, जोहर से पहले चार रकात, जोहर के बाद दो रकात, मगरिब के बाद दो रकात, इशा के बाद दो रकात, ये सुनने रवातिब हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन सुनने रवातिब के ऊपर जो अमल करे अल्लाह जन्नत में उसके लिए महल बनाता है। तुम रवातिब सिनीन जमा करके घर में दुनिया में घर बनाते हो, और सुनने रवातिब को अगर अदा करो अल्लाह तुम्हारे लिए जन्नत में घर बनाएगा। कितनी बड़ी बात है। तो आज इस मोबाइलों में ये नवाफिल, ये तहज्जुद, ये क़याम, ये सब खत्म कर दिया है। इस जो अजर सवाब पड़े, इसी तरह से इस सोशल मीडिया के जरिए म्यूजिक ला महाला म्यूजिक, और अब तो इस्लामी तकरीरों और इस्लामी नातों के नाम पर मुंहों से म्यूजिक निकाली जाने लगी, मुंह से, कान से, नाक से, पता नहीं कहां कहां से ऐसी ऐसी आवाजें निकालते हैं अल्मा हफीज, जो गाने भी फेल हैं उसके आगे, और कहते हैं कि ये म्यूजिक नहीं है, ये क्या म्यूजिक नहीं है, इतनी क्या क्या करते हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह, शैतानी आवाज, ये गलत बात है, सब क्या है नाटक है, नाटक। गोश्त नहीं खाते पनीर खाते, गोश्त नहीं खाते गोश्त का अरक खाते, मैं वही हुआ ना बात, तो वही हो गई, कान इधर से पकड़ो क्या उधर से पकड़ो, लेकिन इस तरह की हरकतें नहीं करना चाहिए। लेकिन ये वो लोग हैं जो रस्सियां हैं, जिनके कान म्यूजिक सुनने के लिए बेकरार है, तो चलो वो ना सही तो कुछ और सही। तो इस तरह से मोबाइलों के जरिए म्यूजिक भी जनाब अली, गोया आज के जमाने में हमारे यहां तकरीबन हलाल ही समझा जाने लगा, इतनी कसरत हो गई, इतनी कसरत हो गई, चाहे गाने की सूरत में हो या बजाने की सूरत में हो। जबकि इस हवाले से अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर सूरह लुक्मान आयत नंबर 2 में इरशाद फरमाया कि और लोगों में कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बेहुदा कलाम खरीदते हैं, बेहुदा कलाम खरीदते हैं ताकि नादानी में लोगों को अल्लाह की राह से गुमराह करें और अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाते हैं, ऐसे ही लोगों के लिए दर्दनाक अजाब। लहव अल हदीस, मुफस्सिरीन कहते हैं ये लहव अल हदीस जो सूरह लुक्मान में अल्लाह ने फरमाया, ये इसीलिए ये लहव अल हदीस, यही गाने बजाने म्यूजिक और इसी तरह से ये जितनी भी चीजें ढोल तबले ताशे और ये हारमोनियम गिटार सितार गिटार
जो कुछ भी है, ये सारे म्यूजिक के जितने भी आलात हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिकसर المزامير, मुझे इसलिए भेजा गया है ताकि मैं गाने और बजाने की आलात को और औजार को तोड़ू। हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे भी नाटक करने वाले ड्रामेबाज मौलवियों की शक्ल सूरत बनाकर पगड़े और अमामे बांधकर म्यूजिक को हलाल करना शुरू कर दिया। कुरान और हदीस से म्यूजिक साबित करते हैं, ये जलील, अल्लाह ताला इसे हिदायत अता फरमाए। ये अल्लाह का शुक्र है कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और खुद अल्लाह ताला ने अपने दीन की हदबंदी फरमा दी, अपने दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी ले ली, वरना ये यहूद और नसारा के रास्तों पे चलने वाले, ये क्रिश्चियन और यहूदियों के पैदावार उनके फिक्रों के ऊपर अमल करने वाले, ये इस्लाम और कुरान और सुन्नत को भी न जाने कहां से कहां पहुंचा देते और पहुंचा चुके हैं। लेकिन ये अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ने इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफिज़ून, हमने इस दीन को उतारा है और हम इसकी हिफाजत करेंगे, अल्लाह ने इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली है, वरना उम्मत मुहम्मदिया यहूद और नसारा से एक हाथ आगे रहती, एक हाथ आगे रहती, जैसा कि नबी कायनात ने फरमाया और हो चुकी है। यहूद और नसारा से भी बढ़ी हुई है, यहूद और नसारा भी वो अकीदा नहीं रखते, यहूद और नसारा भी वो अमल नहीं करते जो आज उम्मत मुहम्मदिया के अंदर बहुत सारे कुछ अफराद ऐसे लोग करते हैं जो कलमा भी पढ़ते हैं, नबी का अल्लाह का कलमा भी पढ़ते हैं, लेकिन हरकतें वो करते हैं यहूद और नसारा से भी बदतर। यहूद और नसारा ने बछड़े पूजे थे, गाय पूजी थी, यहूद और नसारा ने घोड़े गधे नहीं पूजे थे, यहूद और नसारा ने तोते खोते नहीं पूजे, लेकिन आज उम्मत मुहम्मदिया ये सब पूज रही है, पूज रही कि नहीं पूज रही, यहूद और नसारा। बहरहाल इन कलमा पढ़ने वालों से जो इस तरह की हरकतें करते हैं कहीं ज्यादा अफजल है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लतत्तबिउन सुनन मन कान कबलकुम, अपने पहलों के कदम से कदम मिलाकर, कंधे से कंधे मिलाकर के तुम चलोगे उनके नक्शे पाक की पैरवी करो, हत्ता लो दखलु जुहरा रब्बिन लदखलतुम, यहां तक कि अगर वो किसी सुराख में दाखिल हुए होंगे जब के गोह के, तो तुम भी उसी सुराख में दाखिल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इफ्तरकत अल-उमम, उम्मतें पिछली 72 फिरकों में बटी, सतफ्तरक उम्मती अला 73 फिरका, लेकिन मेरी उम्मत 73 फिरकों में बटेगी, एक हाथ आगे रहेगी, कुल्लुहा फिन्नार, सब के सब जहन्नम में जाएंगे, इल्ला वाहिदा, सवाय एक के, कालू मा हिया या रसूलल्लाह, सहाबा ने कहा कि अल्लाह के नबी वो कौन सा गिरोह होगा, कौन सी जमात होगी, कौन सा ताइफा होगा, आपने फरमाया मा अना अलैहि अल-यौम व असहाब, आज जिस दीन पर मैं हूं और मेरे सहाबा हैं, कयामत तक जो लोग इस पर कायम रहेंगे वही जन्नत में जाएंगे। ये तो अल्लाह का फजल है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये दीन अल्लाह का महफूज है, वरना लोगों ने क्या क्या तावीलें और क्या क्या बकवासात करके कुरान और हदीस के अपने अपने मनमानी, अपने अपने मर्जी, अपने अपने मिजाजों से इस्लाम को बनाया है। ऐसे इस्लाम को दूर से सलाम करो, ये अल्लाह का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के बंदे मौजूद हैं जो सीना सिपर होकर कुरान और सुन्नत का दिफा करते हैं, और ऐसे बातिल परस्त नजरियात और अफकार और ख्यालात और मुतखदात और अकीदे रखने वालों के मुंह पर तमाचे मारते हैं और उनको बेनकाब करते हैं जो कुरान और सुन्नत को अपनी मर्जी के मुताबिक ढालने की कोशिश करते हैं, फिल्मों के जरिए, ड्रामों के जरिए, अफसानों के जरिए, कहानियों के जरिए जनाबे अली तमस्कुर और मजाक उड़ाते हैं और लोगों को शऊर देते हैं, और हम भी बेवकूफ ऐसे ड्रामेबाज और नाटकीय और जो है मीरा सिंह या नाचने गाने वालों के की बातें सुनकर और हम उसके ऊपर अमल करने की कोशिश करते हैं। एक साहब ने हद हो गई, एक साहब ने मुझे पूछा कि हजरत मैं आपको एक क्लिप भेज रहा हूं, आप जरा देखिए कि इसमें जो ये हजरत बात फरमा रहे हैं ये हजरत सही कुरान और हदीस से बात कर रहे हैं। मैंने देखा वो किसी फिल्म की कटिंग थी, किसी से मैंने कहा भैया ये कहां है, या कौन मौलाना है, बोले ये मौलाना अल्लामा नसीरुद्दीन शाह। हमने कहा ये कौन है, अरे ये बोले ये बहुत बड़े अल्लामा हैं, आप नहीं जानते। मैंने कहा कहां रहते हैं ये, कहे लगे ये फिल्म नगरी बंबई में रहते हैं। नाऊज़ु बिल्लाह, उसको अल्लामा बना हुआ है और कुरान और हदीस म्यूजिक को हलाल करार दे। हमने कहा औजु बिल्लाह, जैसी रूह वैसे फरिश्ते, बे मुसलमानों जैसे तुम वैसे तुम्हारे ये अल्लामा साहब, ऐसे ही अल्लामाएं तुम्हारे क़यादत करेंगे, हैं ऐसे तुम्हारा ईमान होगा तो तुम ऐसे रहोगे, ऐसे ही मौलवियों के पीछे दौड़ोगे। औजु बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, नहीं समझो बात है। हाँ, तो ऐसे ऐसे अल्लामे हैं जो कुरान और हदीस को अजीब अल्लाह मुझे हैरत पार्लियामेंटों में गैर मुस्लिमीन बिद्दत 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 कर रहे हैं,
हमें नाऊज बिल्लाह इस्लाम का इसे पता नहीं, कुफ्र का इसे पता नहीं, सुन्नत का पता नहीं, बिदअत का पता है, ये तलाक ऐसी करना बिदअत ऐसी करना, सुन्नत ऐसी करना बिदअत, मौलवियों ने ऐसी पट्टियां बढ़ाई को हैं अल्लाह। मुझे गलत कहने का मतलब यह है, ए मुसलमानों सुधरो, समझो, देखो कहां कहां से शैतान चालें चलकर तुम्हारे अंदर घुसकर इस्लाम का नाम लेकर शक्लो सूरतें मुसलमानों जैसी, अमामे पगड़ियां मुसलमानों जैसे सब कुछ, और तुम्हें किस तरह से गुमराह कर रहे हैं। ये मीडिया है, ये सोशल मीडिया है, ये मोबाइल से हैं जो तुम्हारे अंदर तुम्हारे घरों में बैठकर तुम्हें बर्बाद कर रहे हैं। और आने वाली नस्लों का तो अल्लाह हाफिज है, अगर हम सुधरे नहीं तो हमारी आने वाली नस्लें कैसे सुधरेंगी। इसलिए मेरे अजीजों जरूरी है कि हम इसी तरह ध्यान दें, इसी तरह मीडिया, इसी मोबाइल के जरिए से हंसी और मजाक और ड्रामे होते हैं, लाफ्टर लाफ्टरिंग ड्रामे, फैक्टरिंग ड्रामे, फैटिंग ड्रामे, और पता नहीं कैसे झूठ बोले जाते हैं और मजाक लतीफे बनाए जाते हैं, मजाक मजाक है, मजाक मजाक लतीफे बनाए जाते हैं, मजाहिया और झूठे लतीफे बनाकर इन्हीं मीडिया के जरिए, इन्हीं सोशल मीडिया के अंदर डालकर तुमको हमको हंसाते, हम बड़े गौर से सुनते हैं, लोगों को दिखाते हैं, लोगों को पेश करते, अपने दोस्तों को शेयर करते हैं। वो झूठ कौन बांट रहा है? हम और तुम बांट रहे हैं। जानते हो मर जाओगे, जब तक वो चलता रहेगा उसका गुनाह तुम्हारे कब्र के अंदर पहुंचता रहेगा। याद रखो, बहुत अच्छा लगता है इधर से उधर सबको भेजना, पता चलेगा, वरना ऐसी चीजें बांटो मत, अगर कोई भेजे तो उसको फौरन तंबीह करो कि भाई ये हराम है, ये चीजें ना बांटा करो, ये डिलीट कर दो वहीं पर, वरना तुम्हारे ये हाथ, तुम्हारे ये मुंह, तुम्हारी आंखें, सब कुछ गलत कयामत के दिन गवाही देंगे। तुमने इस्लाम को क्या समझा हुआ? ये नाचने गाने वालों की जैसे आज इस्लाम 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 लोग रख रहे, ये शहादत कहे उल्फत में कदम रखना है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, दीन बड़ा आसान है लेकिन इसकी हिफाजत करना मेरे अजीज़ों बहुत जरूरी है। हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज्यादा ना हंसा करो, क्योंकि ज्यादा हंसना दिल को मुर्दा बना देता है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तबाही है उस आदमी के लिए जो लोगों को हंसाने की खातिर झूठ बोलता है, लतीफे बनाता है, झूठ बोलता है, वही सबसे बड़ा किंग बना रहता है हमने, है वो बहुत बड़ा आदमी, बहुत अच्छा आदमी, सबको हंसाता है, सेलिब्रेट करने वाला, क्या कहते हैं उसको, सेलिब्रेट करने वाला, हाँ सेलिब्रेट, 100 खून माफ है उसके लिए। तुम नमाज पढ़ते हो, मुल्क के अंदर अमन पैदा करने के लिए अल्लाह से दुआ करते हो, तुम लोगों को सही रास्ता बताते हो, जनाकारियों से रोकते हो, शराब से रोकते हो, बदकारियों से रोकते हो, सूद से रोकते हो, जुल्म से रोकते हो, तुम लोगों के दरमियान अमन की बात करते हो, सलामती की बात करते हो, मुल्क की हिफाजत के लिए लोगों के अंदर मुल्क की मोहब्बतें पैदा करते हो, तुम टेररिस्ट हो, तुम दहशतगर्द हो, तुम बदअमन हो, तुम पिछड़े हुए लोग हो, थर्ड लोग हो, बिल्कुल तुम्हारे अंदर क्वालिफिकेशन नहीं है, तुम्हारे अंदर तालीम, वो नाचने वाला, वो गाने वाला, वो बेहयाइयों को फरोग देने वाला, वो चटनियां बन जाए लोगों के दरमियान बेहयाइयों से बांटने वाला, लोगों की तुम्हारी हमारी बहु बेटियों को नंगा करने वाला, बेहैरती करने वाला, नचाने वाला, और भरे मजमों के अंदर उन्हें तवायफ गिरी सिखाने वाला, गंदे गंदे गाने बजाने बातें कराने वाला, बहुत बड़ा वो हीरो है। वो हमारे माशरे का कौन है बोलो? वजीर आजम भी मिल रहे हैं, धकीरे आजम भी मिल रहे हैं, सदर ममलकत भी मिल रहे हैं, सब उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं सर। तुमसे कोई मिलता है नेक आदमी से, उसको बड़ी परेशानी है नेक आदमी से, क्योंकि इस दुनिया में नेक आदमी से अगर किसी को परेशानी है तो शैतान और उसकी जरूरियत को परेशानी है, इबलीस और उसके खानदान को परेशानी है नेक, इसलिए तुम्हें कोई भाव नहीं देता, उनको सब भाव देते क्योंकि उसी के भाई है ना, उसी के भाई, उसी के भाई। एक नाचने वाला गाने वाला कहता है, भैया हमको इन लोगों से क्या दुश्मनी, हमको जन्नत नहीं चाहिए, अस्तग़फ़िरुल्लाह, कहता हमको जन्नत नहीं चाहिए, हम जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि जहन्नम में ये सब जमा रहेंगे, ये सब मिलेंगे ना, अच्छी अच्छी क्वालिटी के लोग मिलेंगे, सबको जहन्नमी अपने साथ बनाता है, और हम तालियां बजाते हैं, हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, कितनी अच्छी बात है, कितने बेगैरत हैं, कितने बेहया हो चुके हैं। और आज ये सब मीडिया के जरिए, ये सब मोबाइलों के जरिए हमारे घरों घरों में बच्चों बच्चों तक ये तमाम सब चीजें पहुंच रही हैं। तबाही है, अल्लाह के नबी ने 3 दफा फरमाया, तबाही है, तबाही है, तबाही है, तिर्मिज़ी की रवायत। इसी तरह मेरे अजीजों वक्त बहुत कीमती है, अभी वक्त है, अपने वक्त को गनीमत समझते हुए इसको इस्तेमाल में लाओ, वरना ये वक्त गुजरता जा रहा है, गुजरता जा रहा है। सोशल मीडिया पर जब हम आते हैं और मोबाइल हमारे हाथों में आता है, उसके बाद क्या होता है हमें खुद पता नहीं होता,
दुकान में कौन आ रहा है, कौन जा रहा है। आज जाकर के तुम सनाइया के अंदर जितनी भी दुकानें हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश या सऊदी अरब जहां भी आप देखो, किसी भी बायर को जो बेचने वाला है, जो उसको इस बॉय होता है, बिजनेस करने वाला, उसको आप देख लो बैठ करके दुकान के ऊपर सिर्फ मोबाइल के अंदर, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, किसी कोई मतलब आएगा बात करेगा, नहीं करेगा, बल्कि उसे तकलीफ होती है, कहां आ गया यार, हम लोग बहुत अच्छा कुछ देख रहे थे, ये बीच में डिस्टर्ब कर दिया, उसको पटांग के बाद देखे भाग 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 जल्दी से निकल जाओ, अभी तो आखिरी पाल मालूम है, आखिरी पाल में अभी पता नहीं क्या होने वाला है, क्या होने वाला है, ये कहां से टपक पड़ा, मैं भाग यार छोड़, अलग अलग फेरो हो जाए तो एक बाला है बाकी, अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये वक्त भागता है और इसको हम बगैर किसी उसके जाया करते हैं। सही बुखारी के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस इमाम बुखारी ने लाई, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से रवायत फरमाते हैं कि नेमतानी मबूतानी मबूतानी, दो नेमतें ऐसी हैं जिनसे अक्सर और बेशतर लोग हासिल हैं, उन दोनों नेमतों की कदर उनके हैं, अक्सर और बेशतर लोग उससे गाफिल हैं, सेहत वल फराग, एक सेहत है और दूसरी नेमत क्या है, फराग, फुर्सत, सेहत है, कर जवानी में इबादत का ही अच्छी नहीं, घर बुढ़ापा आ गया कुछ बात बनती, सेहत है, तंदुरुस्ती है, अभी अल्लाह की बंदगी, अल्लाह की इबादत कर लो, कल को बीमार हो जाओगे, आज मस्जिद जान नहीं जा रहे, कल को बीमार हो जाओगे तो और नहीं जाओगे, चार पाइयों पर हो जाओगे तो महरूम हो जाओगे मस्जिद की ज्यारत से, तब क्या हाल होगा, और ये याद रखो, कोई भी मरने के लिए कोई जरूरी कि बुढ़ापा ही आए, कभी भी कोई भी बीमारी इंसान को सता सकती है, इंसान को बिस्तरे के ऊपर लिटा सकती है, वक्त वक्त अल्हम्दुलिल्लाह आज मौजूद है, आज कर लो, कल को वक्त नहीं मिलेगा, आज वक्त को हम गनीमत नहीं समझते, वक्त को जाया कर रहे हैं, जाया कर रहे हैं, तो ये खतरा है, वक्त जाया हो रहा है, इसी तरह सेहत, हमारी सेहत भी खतरे में है, हम हद से ज्यादा मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि हम बहुत बड़े सेहतमंद हैं, आज इसके रिएक्शन, इसके रेडियाई जो श्वाएं जो आती हैं, इसके जो किरणें आती हैं, इसकी श्वाएं हमारे पूरे जिस्म और दिमाग के अंदर, पूरे दिमाग को घेरे हुए रहती है, मुकम्मल खतरात हमारी आंखों को, हमारी आज़रात को, हमारे पैरों को, हमारे जिस्मों को, हमारे दिमाग को मुकम्मल खतरात बने हुए रहते हैं, जनाब आली निगाहें कमजोर होती जा रही, चश्मे की जरूरत पड़े, कमरों के अंदर दर्द, गले के अंदर दर्द, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जनाब आली जो लैपटॉप या मोबाइल्स या इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, दो चीज़ें बहुत जल्दी मुतासर होती हैं, एक आँख और दूसरे कमर और तीसरे गर्दन, ये तीनों दर्द के वो बेचारे मारे हो जाते हैं, इसलिए ये तमाम सब मुतासर होते हैं, और अभी अभी से जो है क्या कहते हैं ये हो रहे हैं, इसे इग्नोर करना बहुत बड़ी बीमारी का सबब हो सकता है, इसी तरह से बैठे बैठे खाना खाए वहीं मोबाइल देखे, खाना खाए वहीं टीवी देखे, वहीं बात तोंद भी निकल आती है, बड़े बड़े पेट लेके बैठे अपने पेटों को रख तोंदों को, तोंद भी निकल आती, कहते हैं जी पेट बढ़ेगा, पेट क्यों नहीं बढ़ेगा, तो सो वहीं खा रहा हूँ, मर रहा हूँ, सो रहा हूँ मोबाइल पे, अपना झक मार रहा हूँ, सब कुछ कर रहा है, तो क्या होगा, यही सब चीजें, तो ये खतरात भी बढ़ रहे हैं, बदहजमी के शिकार हो रहे हैं जनाब आली, जिस्मानी सरों में दर्द हो रहा है और हर चीज के अंदर दर्द शुरू हो जाता है, दिमाग भी इससे मुतासर होता है, इंसान का दिमाग मफलूज हो जाता है, कोई काम करना चाहता है, कुछ सोचना चाहता है, कुछ लिखने पर नहीं कर सकता, वो दिमाग उसका मफलूज, समझने की सलाहियत मुतासर हो जाती है, सर में दर्द मामूल बन जाता है इंसान का, सर में दर्द शुरू हो जाते हैं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा कि फरमाया कि दो नेमतें ऐसी हैं जिनसे इंसान गाफिल है, बहुत सारे लोग गाफिल हैं, एक सेहत और दूसरे फुर्सत के औकात, ये कितनी बड़ी तालीम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल-मुअमिनु ज़ईफ़ अल-मुअमिनु क़वी अफ़ज़लु मिन अल-मुअमिनु ज़ईफ़, ताकतवर मोमिन जो है वो कमजोर मोमिन से बेहतर और अफजल होता है, अल्लाह का पसंदीदा बंदा होता है, उसी कुल खैर और हरकत में खैर होता है, लेकिन ताकतवर मोमिन, अब ताकतवर मोमिन कहां रहेंगे, आंखें कमजोर हो गई, कमर झुक गई, कमर में दर्द, घुटनों में दर्द, कानों में दर्द, गर्दनों में दर्द, सब मोबाइल के ये तमाम सब चीजें कर कर करके आज तुम जवान हो, तुम्हें महसूस नहीं हो रहा, ये तुम्हें तुम्हारे जिस्मों को खोखला बना रही है चीजें, इसी तरह से 11वीं चीज ये भी है, खर्च, फजूल खर्चियां इसके अंदर होती है, आदमी जब इसका रसिया हो जाता है तो बगैर नेट के उसको चैन नहीं मिलता है, पहले खाली टेलीफोन आते और जाते थे आदमी काम निकालता था, नेट जरूरी है, अब नेट नहीं है तो फिर क्या करना है,
फिर कहीं से अरेंज करके हर नया वर्जन, हर नया सॉफ्टवेयर लेकर डालने, हर किस्म किस्म के मॉडल्स आते हैं मोबाइलों के। बाज लोग तो बाकायदे इसी का धंधा करते हैं, बेचैन रहते हैं, पूरी पूरी तनख्वाह है, पूरी पूरी कमाइयां उसके अंदर डाल देते हैं और चैन से नहीं बैठते। इस तरह फजूलियात के लिए महंगे इंटरनेट का पैकेज डलवाते हैं और उसे इस्तेमाल करते हैं सुबह और शाम। अनलिमिटेड पैकेज है, अरे उसे दीन के लिए इस्तेमाल करें आदमी, इस्लाम के लिए इस्तेमाल करें, जो अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ गंदगियों के लिए और अपने तो अपने जो है लज्जत काम दहन के लिए अपने ये सब क्या है। अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 27 में इरशाद फरमाया, वज़ीरी ने कहा उस्मान शयातीन, ये फजूल खर्च जो होते हैं ये शैतानी भाई होते हैं, शैतान के भाई होते हैं, ये शैतान के भाई होते हैं, इसलिए सोशल मीडिया में ये तमाम सब चीज़ें चल रही हैं। और इसी तरह से सोशल मीडिया के जरिए, मोबाइल्स के जरिए मर्द और जन का जो इख्तलात हो रहा है, बाहमी मेल जोल हो रहा है। पहले कोई औरत किसी से बात करते हुए शर्माती थी, अब तो यह है कि मोबाइल उठाती, हेलो मैं फलां बोल रही हूँ, बाकायदे औरत तो फोटुओं के तबादले हो रहे हैं, अब तो बाकायदे क्या कहते हैं उसको, फोटो देखते हैं एक दूसरे के, अब तो मोबाइलों के अंदर फोटो और पता नहीं क्या क्या होता होगा, वो आप बेहतर जानते होंगे, मुझसे ज्यादा आप जानते होंगे, आप लोग माहिर हैं ना इसमें। माँ बाप ने भेजा है सऊदी अरब, चाहो पैसे कमाओ तो इसी में तुम घुसेड़ रहे हो, डाल रहे हो सब। हाँ खूब अकेला मिला हुआ, यहाँ ना कोई दादा है, ना दादी है, ना चाचा है, ना चाची है, ना समाज है, ना माशरा है, ना कोई रोकने वाला है, ना कोई टोकने वाला है। हजरत भी कमरे में है तो आप ही के रंग में रंगे हुए हैं, जवान भी एक ही रंग में, बूढ़ा भी उसी भी एक रंग में, सब एक रंग में रंगे हुए हैं। बेगैरत बुढ़े भी बेगैरत हो गए बल्ला, वो जवानों से भी ज्यादा बेहया हो गए बल्ला, इतनी आजादी, अपनी सफेद बालों का भी उनको एहतराम नहीं होता, जिन्हें फरिश्ते एहतराम करते हैं, जिन्हें देख कर अल्लाह माफ कर दे, लेकिन ये लोंडों के साथ रह के ये भी लोंडे बन जाते हैं, उनसे भी बदतर हो जाते हैं। हद हो गई, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, तौबा करो, तौबा करो अल्लाह ताला से मेरे अज़ीज़ो मेरे दोस्तों। और देखो मोबाइलों के जरिए से बाकायदे कॉन्फ्रेंसिंग हो रही है, मोबाइल बहुत कुछ हो रहा है, ये कहां चले गए हम, कहां चली गई हमारी हया और हमारी तहजीब, हमारा तमद्दुन। अल्लाह ने तन्हाई में किसी औरत से बात करने से गैर महरम से मना किया, आज तन्हाई क्या, हजारों मील की दूरियों पर बाकायदे बाकायदे बातें होती हैं, औज़ुबिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह सब कुछ होता है। तो ये कितना बड़ा जुर्म कर रहे हैं और हमारा समाज कितना, ये सारा याद रखो तुमको हमको सबको बर्बाद करने के लिए, तुम इस दुनिया में इसलिए नहीं आए, तुम्हें दुनिया के अंदर अल्लाह ने अपने दीन की के खलबे के लिए भेजा है, अपने दीन की खिदमत के लिए भेजा है, अपनी इबादत बंदगी के लिए भेजा है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, नबी अपनी बीवियों से और अपनी बेटियों से और तमाम मुसलमानों की औरतों से कह दो कि वो अपने ऊपर अपनी चादरें लटका लिया करें, इससे बहुत जल्द उनकी शनाख्त हो जाया करेगी, फिर उन्हें सताया नहीं जाएगा। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 59। पर्दे का इतना हुक्म दिया गया कि मस्जिद में औरत की नमाज को वाजिब नहीं किया गया, बल्कि यह कहा गया वो अपने घर में पर्दे का इतना इत्तमाम। लेकिन आज अल्लाह पर खुलेआम रबते जारी है, किसका फोन है, हमारे कजन का फोन है, किसका फोन है, फलाने का फोन है, माँ बाप के सामने बैठकर अस्तग़फ़िरुल्लाह। इसी तरह से मोबाइल्स ने आराम और सुकून और चैन भी छीन लिया, जिसको देखो जब न वक्त देखता है न टाइम देखता है, फोन हेलो साहब खैरियत से हैं, एक मसला पूछना भाई यार ढाई बजे से मुझे आदमी कैगुड़े का वक्त, रात हो गई ना सोने का, ना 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 बेवस रागनी, और इस तरह से आराम छू गया, न दिन का पता न रात का पता, जब देखो आदमी अल्लाह पर न सोना नसीब, न नींद में कमी और बेदारी की वजह से इंसान और भी छुटलाहटों का शिकार हो जाता है। रात को जल्दी सोए तो सुबह बेदार हो, फजर की नमाज पढ़े, लेकिन रात को डेढ़ डेढ़ दो दो बजे रात तक जब मोबाइल के अंदर खेलेगा तो सुबह फजर की नमाज कहाँ जाएगी, दुकान पे भी आएगा उठ करके तो वैसे ही मरीजों की तरह से भी मरे हुए दिल के साथ, मरे हुए दिमाग के साथ, बेचारा कफील भी बैठा रहे, बॉस भी बैठा रहे, क्या करेगा। अब मैं समझता हूँ बॉस भी इसी के अंदर मुलव्वस है, बॉस भी इसी के अंदर मुलव्वस है, फिर तो खूब बन बैठे कि मिल जाएंगे जो दीवाने, तो मजदूर भी वैसा, बॉस भी है तो खलास। इस तरह से मेरे अजीजों ये बहुत बुरा हो रहा है। इसी तरह मुताला और कुतुब दोस्ती का भी माहौल खत्म हो गया, आदमी फुर्सत पाता था, किताबें पढ़ता था, मुताले करता था, कुछ अच्छी बातें सीखने की कोशिश करता था, कुरान पढ़ता था, अब तो ना कुरान पढ़ना है ना मुताला करना है, किताबें, अभी मैंने सुना यहाँ बुरैदा के अंदर वो लगा हुआ है मेला, किताबों का मेला लगा है,
हर किताब मोटी हो इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी छोटी, इतनी मोटी मोटी किताबें जो 200-250 रियाल की थी, अल्लाह की कसम 5 रियाल का ऐलान आया है कि 5 रियाल में कोई भी किताब नहीं। यह हाल हो गया आज किताबों का, आज मोबाइलों के ऊपर सब कुछ, आज मोबाइल के अंदर कितना घुस गया, न मुताला न कुछ, न दर्स न मुशाहिदा न तहकीक, इसके लिए कोई फुर्सत नहीं मिलती है। और मेरी तो राय यह है कि मेरे अजीजों, अगर इंसान मौलवी हो, आलिम हो, इंजीनियर हो, कोई भी, अगर वो अपनी सलाहियतों को बढ़ाना चाहता है तो किताबें बेहतरीन दोस्त हैं। मुताले को आदमी को जारी रखना चाहिए। और इस तालीम और इल्म की अहमियत पर बेशुमार अहादीस मौजूद हैं इसके बयान करने के, हमारे पास ना टाइम नहीं। और 2-3 बातें मैं अपनी बात बयान करके खत्म करूँगा। एक अहम और बहुत ज़रूरी बात यह है कि आज इसी मोबाइल, इसी जंजाल जुवाल की वजह से सिला रहमी, रिश्ते नाते खूनी, बल्कि यहाँ तक कि मियाँ बीवी के ताल्लुकात भी मजरूह हो रहे हैं। और यही नहीं बल्कि नए नए शादीशुदा जोड़े नहीं, मोबाइल और सोशल मीडिया की वजह से तलाक इसी के ऊपर हो रहे हैं। तुमने हमें हमारी आदत क्यों नहीं की, तुमने हमारे माँ की मैयत निकल रही थी तो तूने वहाँ वो जो है सलाम क्यों नहीं भेजा, तुमने फला क्यों नहीं किया, तुमने फला मीडिया के जरिए से, और एक दूसरे के तलाक हो रहे हैं, बकवास हो रहे हैं, गाली बक रहे हैं, बुराइयाँ बयान कर रहे हैं एक दूसरे, और इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें। वहीं बैठे मेहमान आता है, माँ बाप बेचारे बैठ के बात कर रहे हैं, बेटे बैठे, बेटियाँ बैठी मोबाइलों में लगे, पता नहीं क्या कर रहे हैं, उनको बोलो बुलाओ उठाओ नहीं सकते, वो उधर बैठा, वो उधर बैठा, मेहमान बेचारा मेहमान भी देखता कुछ नहीं तो वो भी मोबाइल उठा करके बैठा रहता, सब देखता है, सब उसी में तो यही है। पहला जमाना क्या था, कोई आता था बैठता था, हाल चाल खाना पीना कैसे हैं, हाल अहवाल कुछ गपशप, कुछ इधर उधर की बातें, माहौल की, गांव की, तजारत की, बिजनेस, खेत की बाड़ी, गाय बैल भैंस, किसी की भी बहन बेटियों रिश्ते नातों की बातें होती। आज इन सब कोई नहीं बोल रहा है, जैसे सब फालतू में बैठे हुए हैं, उधर बैठा हुआ, उधर बैठा हुआ, उधर बैठा, सब ये सोच रहे हैं कहां से डिस्टर्बेशन आ गया, निकालो इसको जल्दी से, भलाए मेहमान, मेहमान कांटा लगने लगता है। बोलना मियाँ और बीवी एक कमरे, पहले हम सुनते थे कि एक जमान आएगा कि बिस्तरे में मियाँ बीवी आपस में बात नहीं करेंगे, मोबाइलों से बात होगी, अल्लाह की कसम शुरू हो गया, एक ही घर में रहते हैं, बेगम किचन से मैसेज भेज रही हैं, खाना तैयार है, दस्तरखान पे लग चुका है, आ जाए। वल्लाह ये हाल है औरतों का, पता ही नहीं, बेटियां कहीं कोने में बैठी, बेटा कहीं कोने में बैठा हुआ, पहले बच्चों को भगाते थे, बड़े जमाते थे मेहमान वगैरह तो बच्चों को क्या कहते थे, चलो चलो तुम लोग बाहर जाओ, पहले भगाते थे, बच्चे करीब आते थे तो बच्चों को भगाते थे, आज बच्चे खुद ही भाग गए हैं, तुम बुलाते हो तो भी तुम्हारे पास आने के लिए तैयार, पहले उनकी तन्हाइयां, तन्हाइयों के लिए तुम की बच्चे तन्हा ना रहे, बच्चे डरते थे तन्हाइयों में, भाग भाग के माँ बाप के पास आते थे, नहीं नहीं हम अकेले नहीं सोएंगे, आज बच्चे तुमसे भागकर अकेलापन महसूस, अकेले सोने को तरजीह देते हैं, तुम अगर वहां सो तुम्हारे पास वहां उनकी नींद नहीं आती, अब वो अकेलापन में क्यों, तुमने ये शैतानी जंजाल जो उनके हाथों में दिया, ये शैतान जी, ये शैतान कॉलेज यूनिवर्सिटीज, देखो फ्री बात हो रही है, कहां जा रही है लड़की, कहां जा रहा, क्या हो रहा, क्या वादे, कुछ नहीं तुमको पता है, कौन है बेटा, वो हमारे क्लास में था बेटी, हमारा क्लास रूम था, कहाँ जा रहे हम पिकनिक पे जा रहे, बाजू ही में गई और पिकनिक में गई, पिकनिक से जब बहुत बड़ा तोहफा लेके आती 8-9 महीने के बाद तब पता चलता बाजू को, तो बहुत लंबी पिकनिक पे गई थी, हैं बहुत लंबी पिकनिक, तब रोते हो चिल्लाते अस्तगफरुल्लाह अस्तगफरुल्लाह, मैं कहाँ कहाँ तक बयान करूँ, मैं कहाँ कहाँ तक बयान करूँ, आप लोग मौजू मेरा समझ गए कि नहीं समझे, बोलो इसकी खतरनाकी समझ में आई, हाँ आखिरी बात, आखिरी टेंशन टेंशन टेंशन, नफ्सियाती मरीज जिन हादसों को बर्दाश्त नहीं कर सकता मोबाइल के अंदर देख रहा है, अभी हो रहा है लाइव दिखाया जा रहा है, गरीब का पता नहीं कहां से क्या झूठ सच सब, आदमी नफ्सियाती मरीज हो गया है, माखो माली खोलिया का वो बीमार हो चुका है, जब तक वो देखता नहीं जब तक तमाम सब चीजों से सुकून नहीं मिलता है, ये तमाम सब चीजें व्हाट्सएप पर, फेसबुक के ऊपर, ट्वीट पे, ट्विटर पर, कहां कहां सब पूरे मेरे अजीजों ये तमाम सब हो रहे हैं, आदमी नफ्सियात का मरीज हो गया है, नोटिफिकेशन चेक करता है कितने लाइक्स हैं, चेक चेक करता है कमेंट सारे, दिन रात उसी के ऊपर शीशे के ऊपर उंगली मारना, उंगली मारना,
कितने लाइक्स हो गए, कितने कमेंट्स हो गए, नोटिफिकेशन क्या, फलाना क्या, अब नया क्या आया, पुराना क्या, सिर्फ उसी के अंदर लगा हुआ, उसी के अंदर लगा हुआ। अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह। ए मेरे मुसलमान भाइयों, तुम सुनो, तुम दुनिया जाए चूल्हे भाड़ में जा रही है, अल्लाह उन्हें भी हिदायत दे, उनके भी आल औलाद को हिदायत दे, लेकिन कम से कम हम अपने को, अपने घर को तो संभालें। इसलिए अल्लाह के लिए सुधरने की कोशिश करो, अपनी खुशियों को बर्बाद ना करो, और इस मोबाइल को उसकी औकात याद दिलाओ कि तेरी औकात क्या है, इसको वक्त के ऊपर इस्तेमाल करो, बात उठा के बैठ जब जरूरत हो बस, उसके बाद इसको इस्तेमाल मत करो, इसको मत इस्तेमाल करो, अल्लाह बर्बाद हो जाओगे और बर्बाद हो रहे हैं लोग। अल्लाह अज़्ज़ोजल से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी भी और हमारे बाल बच्चों की भी और उनके बाल बच्चों के भी आने वाली नस्लों की अल्लाह हिफाजत फरमाए, और अल्लाह इस जंजाल से, इस जवाल और जंजाल से अल्लाह महफूज रखे। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ए अल्लाह, हमने ये पहुंचा दिया है तेरे बंदों तक, हमने हुज्जत कायम कर दी है, हमने इस खतरनाक हथियार से ए अल्लाह पूरी दुनिया को मैंने रोशन कर दी, बता दिया कि ये कितनी खतरनाक बला है, इसको बस उतने हद तक इस्तेमाल करो जितने हद तक इसकी जरूरत है, उसके बाद इसको उठा के बाहर रखो, अपने करीब मत रखो, वरना अपने घरों में भी अपने बाल बच्चों के जेबों और उनके बैगों को उनके चेक करो, उन्हें भी अपने रात के वक्त अपने पास रखो, उन्हें तन्हाइयों में ना जाने दो, वल्लाह वरना हिलाकत तो बर्बादियां हमारे घरों में दाखिल है, हमारे बिस्तरों में दाखिल है, बर्बाद कर सकती। اللهم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن عظیم ونفعنا بالآیات بصیر حکیم انه تعالی جواد کریم ملک الروح